ये देख ली। ये भाई ड्रॉप आ ये रहा है। नहीं कंटेनर में छुपे हुए हैं। काश भगवान यहीं पर आ जाए, तीन चूती हैं यहाँ बिल्कुल पे सेंटर एक में ही उतरे। कंटेनर ओए में। बेंचो कोई आएगा, इसकी गांड फट जाएगी भाई। ओ भाई ये तो अलग ही लेवल है। अरे बंदा आ गया, बंदा आ गया, बंदा आ गया। आने दे, आने दे, आने दे, यार बताता हूँ। अरे यहाँ तीन चूतिए लेटे हैं एक ही कंटेनर के आगे पीछे। अंदर घुसे लेट तुम्हारा जाओ, लेट बम जाओ। बम बम अनीत कर रो, देंगे। तू खड़ा हुआ ना तो तू वो मत करना, हिलना मत। हम लेटे हैं, हमारा फुटस्टेप नहीं आएगा। आगे भाई जिल्लात दांतों आगे पे मारूंगा तुम्हारे शॉटगन। बैठा रहे, बैठा रहे, बैठा रहे। मेरी तरफ आएगा, मार रहे ना। मेरे को क्यों मार रहा है? चलो पूरी स्क्वाड थी। आओ, क्या कैंपर स्क्वाड में लिया भाई मुझे। कैंपर ओपी टीवीएस ओपी बोलते हैं। शॉटगन गैंग भाई शॉटगन गैंग। भाई तीनों मैं खा तो गया मैं।